बेचारे लड़के की कार खराब हो गई होती है, तभी यह लड़की को हेल्प के लिए बुलाता है। लड़की से कहता है आप कार का स्टीयरिंग संभालो, मैं कार को धक्का देता हूँ। कार को धक्का देते समय वो चैम्बर में गिर जाता है। लड़की यह सब देखकर घबरा जाती है। बेचारे लड़की के साथ में लास्ट में क्या हुआ, उससे पहले हमारी क्यूट गर्ल वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और हमारे डैशिंग बॉयज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। और हमारी प्यारी ऑडियंस कमेंट कर बताए आप लोग हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हो। अभी लड़कियां उसे चैम्बर से बाहर निकालती हैं। अभी लड़का उनसे बताता है कि हम लोग आपके साथ एक छोटा सा मजाक कर रहे थे।